سيدي عليك يا بسم الله الرحمن الرحيم پیر و مرشد قبلہ حضرت سید ریاض احمد گورشاہی مدد اللہ العالی معزز مہمانان گرامی اراکین انجمن سرفروشان اسلام سب سے پہلے تو تمام احباب کو اس عید سعید کی مبارکباد کے ساتھ ساتھ یہاں آمد پر دل کی گہرائیوں کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں۔ بعد ازاں موضع سامعین حضرات، آپ تمام احباب انجمن سرفروشان اسلام کی غرض و غایت، اس کے مقاصد سے آشنا ہیں۔ آج تنظیمی حوالے سے چند باتیں کہنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ معزز سامعین، جس وقت انجمن سرفروشان اسلام کو قائم کیا گیا، دیگر اغراض و مقاصد کے ساتھ ساتھ یہ نقطہ ہمارے زیر غور اس وقت بھی تھا کہ انجمن سرفروشان اسلام قطعی طور پر ایک غیر سیاسی تنظیم کی حیثیت میں کام کرے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی طریقے سے، کسی بھی حوالے سے، تنظیمی حوالے سے کسی سیاسی شخصیت سے کوئی وابستگی نہیں رہے گی۔ انجمن سرفروشان اسلام کا مقصد یہ بھی تھا کہ اس روئے زمین پر صرف اور صرف روحانیت کا پرچار کیا جائے۔ انجمن سرفروشان اسلام کا ایک اہم مقصد یہ بھی تھا کہ طالب روحانیت کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ، وہ تمام انسانیت پر بسنے والے انسان کہ جو گناہ آلود زندگی بسر کر رہے ہیں، ان کو اس گندے نالے سے نکال کر ایک مقدس جگہ پر لایا جائے۔ اس حوالے سے پیر و مرشد قبلہ عالم نے اس تنظیم کو 1977 کے اندر لطیف آباد کے آستانے پر قائم کیا، اور اس کے بعد سے یہ تنظیم الحمدللہ اپنے اس مقصد اور اس منزل کی جانب بڑی تیزی کے ساتھ رواں دوا ہے۔ مختلف مواقع پر انجمن کے حوالے سے مختلف تبدیلیاں کی جاتی رہیں، اور اسی حوالے سے گزشتہ سال انجمن سرفروشان اسلام کے نظام میں ایک جو نمایاں تبدیلی واقع آئی، وہ امیری اور مشیری سسٹم کو قائم کرنا اور متعارف کرانا۔ اس وقت بھی ہمارے ذہن میں یہ نقطہ تھا کہ اب انجمن سرفروشان اسلام کسی بھی علاقے میں فرد واحد کی حیثیت میں کام نہیں کرے گی، مطلق العنانیت نظام قائم نہیں ہو سکے گا، اور اسی لیے تمام علاقوں میں مشیروں کا انتخاب کیا گیا تاکہ وہاں کے امیر صاحبان اپنے مشیروں کے ساتھ مشورہ کر کے اور ان کو اعتماد میں لینے کے بعد اپنے اپنے علاقے کے اندر تنظیمی قواعد و ضوابط کے اندر رہتے ہوئے خدمات سر انجام دے۔ ایزان من، انجمن سرفروشان اسلام کا مقصد روحانیت کا پرچار، روحانیت کو عام کرنا، لوگوں کو ذکر اللہ اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف راغب کرنا، لوگوں کے دلوں میں اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کو پیدا کرنا اور اجا کرنا، یہ انجمن سرفروشان اسلام کا مقصد تھا۔ گزشتہ کئی سالوں میں، اس سے پہلے بھی بارہا میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ کچھ احباب انجمن سرفروشان اسلام میں ایسے بھی شامل ہوئے
कि जिनके किरदार की वजह से, कि जिनके गुफ्तार की वजह से, कि जिनकी अमल की वजह से अंजुमन सरफरोशान इस्लाम को नुकसान पहुंच रहा है। अगरचे उनका ये अमल जाती अमल है, वो अमल न अंजुमन का अमल है न वो अमल सरकार की हिदायत के मुताबिक अमल है, बल्कि ये उनके जाती अफाल, उनके जाती अमाल थे कि जिनकी वजह से सरकार की जात भी मुतासिर हुई और जिनकी वजह से अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के काज को नुकसान भी पहुंचा। बारहा हम आपको तलकीन और हिदायत करते रहे कि खुदा रा अंजुमन सरफरोशान इस्लाम एक गैर सियासी तंजीम है, ना उसका तशद्दुद पर यकीन है, ना उसका फिरकाबाजी के ऊपर यकीन है, ना वो किसी की दिल आजारी करना चाहती है, ना वो किसी पर नुक्ताचीनी करना चाहती है, बल्कि उसका मिशन इतना सादा मिशन है कि खुदा की कसम किसी तंजीम का इससे सादा मिशन हो ही नहीं सकता। हमारा काम सिर्फ ये है कि अल्लाह का जिक्र करो और लोगों को अल्लाह की, अल्लाह के जिक्र की तरफ मुतवज्जा करो। यही तालीमात हमें सरकार ने फरमाई और इन्हीं तालीमात को आम करने के लिए सरकार अपने घर बार को छोड़कर, अपनी आराम को छोड़कर, अपनी मालो मता को छोड़कर, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर दूर दराज इलाकों का सफर कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि लोगों के दिलों के अंदर जिक्रुल्लाह को पैदा किया जाए, सिर्फ इसलिए कि लोगों को अल्लाह के जिक्र की तरफ माइल किया जाए। आज हमारे इस सादा मिशन को इन बेवकूफ लड़कों ने और वो लोग के जो तंजीम को नुकसान पहुंचा रहे हैं उनकी हरकत और सकनात ने हमारे मिशन को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। ऐज़ान मन उस हवाले से अब जरूरत इस बात की है कि तंजीम को ऐसे लोगों से पाक किया जाए, तंजीम को ऐसे अहबाब से पाक किया जाए कि जिनके किरदार और अफाल की वजह से सरकार की जात भी मुतासिर हो रही है, जिनके करतूत की वजह से तंजीम को नुकसान भी पहुंच रहा है। हालांकि सरकार का कोई बयान ऐसा नहीं है जो गैर शरई हो, सरकार का कोई फेल ऐसा नहीं है कि जो गैर शरई हो, लेकिन तोहमतबाजी और सरकार की जात से मुख्तलिफ बयानात, मुख्तलिफ मंसूब बातें मंसूब कर कर सरकार के हवाले से लोगों को बताई जाती है कि जिनकी वजह से सरकार की जात भी मुतासिर होती है और अंजुमन की जात भी मुतासिर होती है। लिहाजा ऐज़ान मन अब जरूरत उन अहबाब की है कि जो सरकार को कल्ब की गहराइयों से चाहते हो, जरूरत उन अहबाब की है कि जो सरकार के अहकामात और हिदायत पर बगैर किसी चू चुरा अमल करते हो। इसलिए कि अंजुमन सरफरोशान इस्लाम हैदराबाद की तंजीम नहीं है, अंजुमन सरफरोशान इस्लाम पाकिस्तान की तंजीम नहीं है, बल्कि ये आलमी लेवल की तंजीम है और उसका मकसद ये है कि इस रोए जमीन के कोने कोने पर इस रूहानियत को आम किया जाए, इस अल्लाह के जिक्र की सदाओं को रोए जमीन पर बुलंद किया जाए और इस रोए जमीन पर रूहानी इनकलाब बर्पा किया जाए। तो इनकलाबात ऐसे नहीं आया करते, इनकलाबात के लिए जरूरत होती है कुर्बानियों की, इनकलाबात लाने के लिए जरूरत होती है फर्मा बरदारों की और इनकलाबात को लाने के लिए जरूरत होती है वफादारों की। अंजुमन सरफरोशान इस्लाम को जरूरत है वफादारों की, अंजुमन सरफरोशान इस्लाम को जरूरत है फर्मा बरदारों की और अंजुमन सरफरोशान इस्लाम को जरूरत है उन अहबाब की जो सर तो कलम करा दें लेकिन जगह न छोड़ कर जाए। लिहाजा अंजुमन सरफरोशान इस्लाम जिस तेजी के साथ अपनी मंजिल को छू रही है, यकीनन आने वाला दौर, आने वाले हालात अंजुमन सरफरोशान इस्लाम और उसके अहबाब के लिए एक इम्तिहान का सामा पैदा कर रहे हैं। आने वाला दौर अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के लिए एक आजमाइशी दौर है और उस हवाले से ऐसे अहबाब भी चाहिए कि जो अंजुमन सरफरोशान इस्लाम की आजमाइश पर पूरा उतर सके। ऐसे अहबाब नहीं चाहिए कि जब सलाम फेर कर देखे तो इमाम के अलावा कोई नजर ना आए। लिहाजा ऐज़ान मन आज उस हवाले से कुछ तब्दीलियां लाई जा रही हैं और तब्दीली बज़ाहिर बहुत मुख्तसर है लेकिन बहुत बड़ी इनकलाबी तब्दीली है और इंशाअल्लाह ताला अब से तलमात के बाद क़िबला सरकार शाह साहब की ज़ात अथर बहुत जामे खिताब आपसे फरमाने वाले हैं। गौर से सुनिएगा
गिरेबान में जाकर देखिएगा। और उसके साथ साथ मैं ये बात आपको और बताता चलूं कि ये वार्निंग है उन लोगों के लिए, ये एक मौका और दिया जा रहा है उन अहबाब के लिए, ये एक चांस है उन अफराद के लिए जो किसी न किसी हवाले से सरकार की जात को मुतासिर कर रहे हैं, जो किसी न किसी हवाले से तंजीम के मिशन को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये उनको मौका है कि अज़ान मल आज भी समर जाओ, अपने गिरेबान में झांक कर देख लो, अपनी गलतियों की माफी मांगो, अपने कोताहियों से परस करो, ताकि ऐसा ना हो कि एक अरसा जो तुमने अल्लाह के जिक्र में गुजारा, एक वक्त जो तुमने इस तंजीम में इसलिए सर्व किया कि तुम्हारा मुस्तकबिल समर जाए, ऐसा ना हो कि वो वक्त आपका जाया हो जाए, ऐसा ना हो कि जो मकसद आप लेकर आए थे, जो मतलूबा आपकी डिमांड है, जो चाहते हो, ऐसा ना हो कि वक्त गुजर जाए और वो हासिल ना हो सके। मा अलैना इल्लल बलाग।